हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल सिलेक्शन पॉइंट में। जो भी इस चैनल पर नए स्टूडेंट हैं कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आपका हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए आज का पहला क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन दिख रहा है होगा जैसा आपका कि एक्सरे का आविष्कारक कौन है। तो एक्सरे का आविष्कारक कौन है? तो एक्सरे का आविष्कारक है W.K. रोटेंजन। कौन है? W.A. रोटेंजन है एक्सरे के आविष्कारक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टेलीविजन के आविष्कारक कौन है? तो टेलीविजन का आविष्कारक है जो J.L. बेयर्ड है। चलिए एक ट्रिक भी मैं बता देता हूँ। टेलीविजन का आविष्कारक J.L. बेयर्ड कैसे याद रखेंगे, जो भी भूल जाते हैं। तो चलिए एक शानदार सा ट्रिक हम इसका बताते हैं। टेलीविजन का आविष्कारक, टेलीविजन पर मान लीजिए प्रचार दे रहा था और प्रचार दे रहा था जेल के बारे में दे रहा था बियर्ड। आप लोग बाल के बारे में सुने होंगे कि जेल लगाइए बाल में तो बाल बढ़ जाएंगे। ठीक उसी तरह से जेल के बारे में बता रहा था बियर्ड मतलब दाढ़ी होता है, तो दाढ़ी में जेल लगाइए। टेलीविजन पर ऐसा प्रचार दे रहा था तो हो गया क्या? J.L. बेयर्ड। ऐसा आप याद रख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कॉस्मिक किरण। तो कॉस्मिक किरण का खोज किसने किया था? तो कॉस्मिक किरण का खोज किया था R.A. मिल्टन। किसने किया था? R.A. मिल्टन ने किया था कॉस्मिक किरण का खोज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेडियो एवं वायरलेस का खोज किसने किया था? रेडियो एवं वायरलेस का जो खोज किया था कौन थे? जी मार्कोनी। चलिए रेडियो का हम ट्रिक बता देते हैं। रेडियो बज रहा था, एक लड़का अचानक आता है और रेडियो बजना बंद हो गया। नाच रहा था, रेडियो बजना बंद हो गया। लड़का को गुस्सा और एक केहुनी मारा तो क्या हो गया? जी मार्कोनी। उसने क्या किया? केहुनी से मारा, यानी जी मार्कोनी हो गया रेडियो का आविष्कारक। इस तरीका से आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? तो हेलीकॉप्टर का आविष्कार जो किया था किसने किया था? एन.टी. ओहमी सेन ने किया था। एन.टी. ओहमी सेन ने किया था। कब किया था? 1934 ईस्वी में किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन में आपको दिख रहा होगा, गन्ना मशीन के आविष्कारक कौन है? गन्ना मतलब गिनने वाला, गन्ना करने वाला। तो गन्ना मशीन का आविष्कारक जो था कौन था? पास्कल। गन्ना मशीन के आविष्कारक कौन थे? पास्कल थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेफ्टी लैंप के आविष्कारक। ऐसे भी जानते होंगे, सेफ्टी मतलब सुरक्षा करना। तो देवी देवता सुरक्षा करता ही है, तो इसलिए क्या हो गया? हम्फ्री डेवी। यानी देवी देवता जो होते हैं फ्री में क्या करते हैं? सेफ्टी करते हैं, इसलिए सेफ्टी लैंप का आविष्कारक कौन? हम्फ्री डेवी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भाप इंजन का आविष्कारक कौन थे? तो भाप इंजन का आविष्कारक जेम्स वाट। किसने किया था? भाप इंजन का आविष्कारक जेम्स वाट ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टाइपराइटर का आविष्कार, यानी जो आप लोग टाइप करते हैं, टाइप करने वाला जो होता है, टाइपराइटर का आविष्कार किसने किया था? सोल्ज नामक व्यक्ति ने टाइपराइटर का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या? हवाई जहाज से आप लोग यात्रा किए होंगे। हवाई जहाज क्या होता है? आकाश में उड़ता है। तो हवाई जहाज का जो आविष्कार किया था राइट ब्रदर्स ने किया था। किसने किया था? राइट ब्रदर्स। तो राइट ब्रदर्स दो भाई थे जो बचपन में हवाई जहाज को बनाया था, निर्माण किया था, इसीलिए इसका आविष्कार किसने? हवाई जहाज का राइट ब्रदर्स ने, दो भाइयों ने मिलकर किया था। अगला क्वेश्चन चलिए अगला हम देखते हैं, फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था? तो फाउंटेन पेन का जो आविष्कार किया था किसने किया था? वाटरमैन ने किया था। फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था? वाटरमैन ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साइकिल के आविष्कारक कौन है? तो साइकिल का आविष्कार किया था मैकमिलन। किसने किया था? मैकमिलन ने। चलिए एक शानदार सा हम ट्रिक बताते हैं साइकिल वाला। तो साइकिल पर कोई लड़की थी जो चढ़ के जा रही थी साइकिल पे। तो साइकिल पर जो जा रही थी एक लड़का मिला और उसने पूछा कि साइकिल से तुम कहाँ जा रही हो? उसका गांव कहीं था। तो लड़की ने जवाब दिया, मैं साइकिल से मायके जा रही हूँ मिलने के लिए। यानी साइकिल का आविष्कार किसने किया था? मैकमिलन। इस तरीका से भी आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पनडुब्बी का आविष्कार किसने किया था? तो बुशबेल। किसने किया था? बुशबेल ने किया था पनडुब्बी का आविष्कार। आगे देखते हैं, डीजल इंजन का आविष्कार कौन किया था? तो डीजल इंजन का आविष्कार रुडोल्फ डीजल। डीजल भी यहाँ भी शुरू में भी लगा हुआ है, इसका लास्ट में भी डीजल लगा हुआ है, इसलिए इसको कोई दिक्कत नहीं होगी याद करने में। डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? रुडोल्फ डीजल ने किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में क्या है? रडार का आविष्कार किसने किया था? तो रडार का जो आविष्कार किया था रॉबर्ट वाटसन वाट ने। किसने किया था? रॉबर्ट वाटसन वाट ने किया था रडार का आविष्कार।
र से रडार है और र से रॉबर्ट भी है। र से रडार और र से रॉबर्ट वाटसन वाट ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोटर कार। मोटर कार का आविष्कार किसने किया था? तो मोटर कार का जो आविष्कार किया था आइंस्टीन ने किया था। मोटर कार का आविष्कार किसने किया था? आइंस्टीन ने किया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। मोटर कार का आविष्कार जो पहले बता चुके हैं किसने किया था? आइंस्टीन ने किया था। मोटर कार का आविष्कार आइंस्टीन ने किया था। चलिए उससे पहले आगे बढ़ने से पहले हम एक शानदार सा ट्रिक देखते हैं। ट्रिक क्या है? परावैज्ञानिक। परावैज्ञानिक क्या है? ट्रिक है गांव पर आवा हो हर्षेल। एक शानदार सा ट्रिक है, गांव पर आवा हो हर्षेल। तो गांव से हो गया गामा, ग से हो गया गामा किरण और बा से हो गया बैकुलर। ग से गामा किरण और बा से हो गया बैकुलर। तो इसलिए गामा किरण का खोज जो किया था किसने किया था? बैकुलर ने किया था। अगला देखते हैं पर। पर से क्या? प से हो गया परावैज्ञानिक किरणें। प से क्या हो गया? परावैज्ञानिक किरणें। और र से क्या हो गया? रिक्टर। र से रिक्टर हो गया। और आगे क्या है? आब। आब आब यानी पूरा आब। आब से हो गया कौन सा? अवरक्त किरणें। आब से कौन सा किरण हो गया? अवरक्त किरणें। अवरक्त किरणें हो यहाँ पर क्या रहेगा? साइलेंट में रहेगा। तो आब से हो गया अवरक्त किरणें और हर्षेल से पूरा हो गया क्या? हर्षेल। तो यानी अवरक्त किरणें का खोज जो किया था किसने किया था? हर्षेल ने किया था। एक शानदार सा ट्रिक, शायद आप लोग को पसंद आया होगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर का आविष्कार किसने किया था? तो रेफ्रिजरेटर का आविष्कार किया था जे हैरिसन एवं कैटलिन। किसने किया था? जे हैरिसन एवं कैटलिन ने किया था, रेफ्रिजरेटर का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंटरनेट का आविष्कार किसने किया था? तो इंटरनेट का आविष्कार जो किया था डॉक्टर विंट सर्फ ने किया था। किसने किया था? डॉक्टर विंट सर्फ ने किया था। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम सीधे देखते हैं क्या है। ईमेल का जनक किसने किया था? ईमेल का जनक कौन थे? तो ईमेल का जो जनक था टी वर्सन ली। ईमेल का जनक कौन था? टी वर्सन ली। टी वर्सन ली। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा तो कमेंट, लाइक और शेयर जरूर करें। आगे मैं इसी तरह के वीडियो और लेकर आता ही रहूँगा।